हम सूर्य भेदी का अभ्यास करेंगे। सूर्य भेदी प्राणायाम में अंगूठा से दायां नासापुट को, कनिष्का और उसके बगल वाली अंगुलियों से बायां नासापुट को, मध्य की 2 अंगुलियां ललाट पे, दायां नासापुट से श्वास को लेना है और बायां नासापुट से श्वास को छोड़ना है। सूर्य भेदी प्राणायाम में सिर्फ दायां नासापुट से श्वास को लेते हैं, जिसे हम सूर्य नाड़ी कहते हैं, उससे श्वास को लेना है। चंद्र नाड़ी अर्थात बायां नासापुट से श्वास को छोड़ना है। सामान्य सरल सा अभ्यास लेकिन अत्यंत ही कारगर। लंबी गहरी श्वास दायां नासापुट से लेना है और बायां नासापुट से छोड़ना है। श्वास लेने का काम सिर्फ दायां से और छोड़ने का कार्य सिर्फ बायां नासिका से। सूर्य भेदी प्राणायाम सर्दी, खांसी, जुकाम, जिसे हम कफ कोल्ड भी कहते हैं, इसमें अत्यंत ही लाभप्रद है। साथ ही ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, इन सब में भी यह अभ्यास लाभदायक है। रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स है, उसके लिए भी यह अभ्यास अत्यंत कारगर है। सूर्य भेदी का अभ्यास यदि हम सर्दी में करते हैं, सर्दी के मौसम में हमें गर्मी प्राप्त होती है। चाहें तो 2 जो मध्य की अंगुलियां हैं उसे हाथों के अंदर दबा लें और दायां नासिका से श्वास को लें, बायां से छोड़ें। यह अभ्यास 3 से 5 मिनट तक किया जा सकता है। बड़ा स्थिरता से प्रातः काल और सायंकाल में इस अभ्यास को करने से जो हमारे श्वास से संबंधित बीमारियां हैं उसमें अत्यंत ही हमें लाभ प्राप्त होता है। अब आप कुंभक के साथ सूर्य भेदी का अभ्यास करेंगे। दायां नासिका से श्वास को लीजिए। जितनी देर लिए उतना ही देर श्वास को अंदर रोकिए। बायां नासिका से श्वास को बाहर छोड़िए। पुनः दायां से ही श्वास को लीजिए, रोकिए और बायां नासापुट से श्वास को धीरे धीरे खाली करिए। जब आप सामान्य रूप से पूरक और रेचक का अभ्यास में अभ्यस्त हो जाएं, तभी कुंभक का अभ्यास करना है। कुंभक का अभ्यास आराम से करना है। जिनको उच्च रक्तचाप एवं हृदय रोग के साथ कोई गंभीर बीमारी हो वो कुंभक का अभ्यास नहीं करेंगे। और कुंभक का अभ्यास थोड़ी थोड़ी ही करना है। एकदम से ज़्यादा देर कुंभक करने से नुकसान की भी संभावना बनी रहती है। किसी प्रशिक्षित योग प्रशिक्षक के निर्देशन में ही कुंभक का अभ्यास करना चाहिए। धन्यवाद।